बात कर रहे थे खर्राटे की। ये राम सिंह कड़पा से आया हुआ, आंध्र प्रदेश से। कितने साल से आते थे खर्राटे? 5-6 साल आते थे स्वामी जी। 5-6 साल से। हाँ स्वामी जी, मैंने यहाँ आके 10 दिन का पैकेज था, आज मेरा 8वां दिन है स्वामी जी। मैं 2 घंटे रोज प्राणायाम करता हूँ और ये अपने कुटिया में ये औषधि लेता हूँ, चिकित्सा लेता हूँ स्वामी जी, और 2 घंटे रोज सुबह शाम प्राणायाम कर रहा है। और इसमें आज खास आसन, प्राणायाम और उज्जाई सिंहासन खास बताने वाले। 3 से 7 दिन के अंदर ही खर्राटे इन्हीं के दूर नहीं हुए, इन्हीं के साथ साथ हाथ नीचे कर लेंगे। और कितनों के दूर हो गए, जरा हाथ उठाओ दोनों। ये इतने हैं जिनके खर्राटे दूर हुए। एक बार जोरदार तालियां बजा दो। ये अपने घर में दूसरों को भी तकलीफ देते थे और अपने को भी। ये खर्राटे, जैसे आपने कहा, ये ब्लड प्रेशर बढ़ाते हैं, ये हार्ट की प्रॉब्लम को बढ़ाते हैं, और कई बार तो खर्राटे वालों का सांस रुक जाने से मौत तक हो सकती है। ये एक साधारण बीमारी नहीं है। तो ये ठीक किए हुए भाई भी और बहनें भी। बहनों में कुछ तो ऐसी खर्राटा मारती होंगी कि पति भी परेशान हो गए होंगे। पीछे वाली बहन जी को देना, ठाड़ी वाली को। ये खर्राटों में तो अच्छा स्वामी जी, अच्छी बात ये है कि हमने कब से लोगों आते को थे खर्राटे? मेरे को 8-10 साल से आ रहे थे जी। मेरी वीडियो बना बना के बच्चे दिखाया करते थे कि मम्मी देखो आपको। मैं मानती नहीं थी, मेरे को सांस रुक जाया करता था मेरा। अच्छा, वो रिकॉर्ड करके दिखाते थे हाँ बच्चे? जी, क्या है, आप मानते नहीं हो। मैंने, मेरे को नहीं आते खर्राटे। बोले देखो ये आपकी वीडियो देखो, तब मेरे को जचा। अब मेरे को आज मेरा लास्ट दिन है जी, यहाँ आने के बाद मेरे को नहीं खर्राटे आए। लो, खर्राटे खत्म कर लिए। चलो अब क्या क्या करना है इसके लिए? देखो, एक तो कठिन आसन है थोड़े। चलो लेट जाओ। ये तो बहुतों ने ठीक किया है, तो खाली कुछ प्रतीकात्मक हम बुला लेते। यहाँ पर आपने कहा हर तीसरा चौथा आदमी खर्राटा लेता है। उसके लिए एक तो ये देखो, ये सर्वांगासन। अब खर्राटे आने के आयुर्वेद के अनुसार कारण बताता हूँ। कफ बढ़ने से खर्राटे आते हैं, मेद चर्बी बढ़ने से खर्राटे आते हैं, श्वसन तंत्र के कमजोर पड़ने से, खास करके हमारे थायराइड, पैराथायराइड की जो अंदर के मसल्स हैं वो कमजोर पड़ने से, श्वास नली के कमजोर पड़ने से खर्राटे आते हैं। तो ये सर्वांगासन 1 से 2 मिनट करना है, कम से कम 2 मिनट तक। फिर ये नस्य हो रहा है हमारे भाई संजय जी के। पहले माथे पर, नाक पर, चेहरे पर मसाज करते हैं और उसमें अणु तेल डाल देते हैं। अब देखो, ये बात तो छोटी सी है। अब अणु तेल डाल दो भाई, इनकी मसाज की अच्छे से, और फिर इनको अणु तेल डाल दिया। अब बताओ, इतना सा करने से खर्राटे दूर हो जाते। पानी के अंदर हल्दी, सेंधा नमक, जीरा, सौंफ, जीरो और सौंफ को उबाल ले, और उस जीरो सौंफ को उबाल के, थोड़ा हल्दी को उबाल के, जीरा सौंफ हल्दी को उबाल करके, और उससे गरारे करते तो उससे खर्राटे दूर हो जाते। तो ये 2 मिनट सर्वांगासन, 2 मिनट ये हलासन, ऐसे। अच्छा स्वामी जी, और